गिर मत जाना। पहले ये वाला अब कुछ लड़खड़ाना कम हुआ है ना? जी थोड़ा कम हुआ है सर। अच्छा इधर दिखाना, देखो ये ऑपरेशन करा चुके हैं। कितने टाइम पहले कराया आपने ऑपरेशन? सर 2012 में कराया सर, 10 साल पहले। हाँ इधर आ, जिससे बैठो। 2012 में ऑपरेशन कराया था जी। तो ऑपरेशन कराने के बाद में आपको क्या बेनिफिट मिला? सर वो बहुत ज़्यादा पूरा लूज हो गया था। ऑपरेशन कराने के बाद तो लूज हो गया था कमर से नीचे जो है। अच्छा अच्छा अच्छा। ये फिर तो धीरे धीरे फिर मामूली चलने लड़खड़ाते हुए चल रहा था, मतलब जो लड़खड़ाते हुए चल रहे थे। जैसे हमने एक सीटिंग दी है जी, एक सीटिंग में आपको आराम लगा है। हाँ, तो ऑपरेशन वाले जैसे आप तो डरे नहीं, ऑपरेशन वाले ट्रीटमेंट ले सकते हैं? नहीं सर, नहीं ऑपरेशन वाले ट्रीटमेंट यहाँ आके ले सकते हैं? हाँ ले सकते हैं सर, यहाँ जैसे आपने लिया है जी ले सकते हैं। उन्हें डरने की जरूरत तो नहीं है? नहीं डरने की जरूरत। ऑपरेशन से आप ठीक तो हुए नहीं? जी सर नहीं हुए। हाँ अच्छा दूसरी बात ये, आपने यहाँ सीधी होना, ये बाइक बैठ जाओ, ये बाइक है आपकी जी। तो तुमने ये सोच के कि इन्हें बीमारी आगे को ना बढ़े, आगे ना बढ़े करके हम आपके पास लाए सर। ऑपरेशन करने से हमने मना करे। अच्छा हाँ, तुम्हें क्या क्या प्रॉब्लम है? इनको भी सर साइट का है और वो क्या बोलते L4 L5 का प्रॉब्लम है। तुम्हें प्रॉब्लम है तो हमने एक सीटिंग दी है, कुछ आराम लगा इसमें? नहीं लगा तो नहीं लगा। हाँ तो हाँ हम चलने में थोड़ा परेशानी हो रही है। चलने परेशानी हो रही है? नहीं दर्द में कोई आराम लगा है? दर्द तो थोड़ा, हाँ थोड़ा सा तो कम हुआ, लेकिन चलने टाइम लूज हो जाता है। चलने टाइम में कुछ लूज हुआ है? हाँ जी। कुछ आराम लगा है जी। नहीं दर्द बढ़ा तो नहीं है? बढ़ा लेकिन थोड़ा सा मतलब हल्का तो लगा। हल्का लगा? हाँ। आपको हल्का लगा तो आप ठीक हो जाएंगी। और देखिए ऑपरेशन करा लिया, ये कौन से ठीक हो पाई, तो इन्हें भी हम ठीक करेंगे, फिर इनकी वीडियो फाइनल डालेंगे। दौड़ लगा लड़कियों को, अब तो ट्रेन पकड़ लोगे भाग के? हाँ सर, हाँ पकड़ लेगी सर, पकड़ लेगी अब। मैं क्या इधर आज हमने आपको दूसरी सीटिंग दी है सर, क्योंकि आपने देखा होगा कि हम झूठ तो बुलवाते ही नहीं है। जी जी सर। तो ये बता तुम्हें दूसरी सीटिंग में कितना आराम लगा है? मतलब दूसरा में उतना नहीं लग रहा है, आज ज्यादा लग रहा है सर। आराम? जी सर। आज बहुत लगा, कल कम लगा था। जी सर। कल बता रही दर्द भी थोड़ा बढ़ा था, आज कम होगा। जी आपको कैसा आराम लगा? आज सर मैं एकदम रिलैक्स लग रहा है। रिलैक्स जैसे जो करे उधर देखो, खुले खुले जो बता रहे थे आप, खुले खुले जो बता रहे थे, तो ये जो करे गर्दन खुली खुली हो गई है मेरी, ये शोल्डर खुले खुले हो गए। हाँ सर पूरा जो, और इधर ये भी फ्री हो गया, ये फ्री गर्दन फ्री हो गया। ठीक हो जाएंगे आप? ठीक हो जाएंगे सर। ऑपरेशन हम बहुत डर रहे थे सर, लेकिन आपका तो ऑपरेशन भी हो चुका है? ऑपरेशन हो चुका है। मेरे को भी बोले थे। ये बताइए आप कहाँ से? छत्तीसगढ़ रायपुर। छत्तीसगढ़ रायपुर। तो ये बताइए जैसे आपने अपना ट्रीटमेंट लिया, पत्नी का भी लिया है? जी सर। तो जैसे आपने ऑपरेशन कब कराया था? सर हमने 2012 में कराया था ऑपरेशन मेरा जो है स्पाइन का। तो इसके बाद हमने 6 महीने से नहीं उठ पा रहा था। उसके बाद फिर धीरे धीरे आकर से किसी तरह से उठा, फिर थोड़ा थोड़ा धीरे मेरे चल रहा था। फिर जो है फिर इसका पेन नहीं जा रहा था, दर्द नहीं जा रहा था, और ये सुन्नपना लूजपना ये नहीं जा रहा था। तो फिर जो है सर आपके बारे में बताया, हमारा एक छोटा भाई है शिव शंकर सेनापति, तो उन्होंने जो है ना सर हमको बताया कि जो है डॉक्टर शेरवानी सर हैं वहाँ अलीगढ़ में, वहाँ आप चले जाइए, वहाँ एक बार दिखवाइए, बहुत लोग अच्छे हो रहे हैं, आप शायद आप भी अच्छे हो जाएंगे ऐसा करके। तो सर हमने यहाँ आपके पास आए और हमने सर ये 3 सेटिंग ली है, तो उसमें सर काफ़ी फर्क पड़ गया। देखिए आप ऑपरेशन वाले हैं तो आपसे मैं ज़्यादा सवाल जवाब नहीं करूँगा क्योंकि तुम्हें थोड़ा टाइम लगेगा ठीक होने में। ये आपकी पत्नी है, आपने सोचा कि पत्नी के कमर में दर्द है, जो मैंने सर इनको भी डॉक्टर ने बोला था ऑपरेशन के लिए, तो हमने सर हमने ऑलरेडी ऑपरेशन में करा चुका हूँ, तो इसलिए हमने सर इनको मना किया। हमने कहा सर के पास जाएंगे, डॉक्टर शेरवानी सर के पास जाएंगे और वहाँ एक बार दिखाएंगे, उसके बाद ही अब आगे के देखेंगे। तो सर यहाँ आने के बाद बाकी इनके चेहरे में भी थोड़ा सा रौनक आया है। लड़की बन गई तुम दोबारा? जी सर। ठीक है, अब नप सकती हो? बैठो, छू के देखो, चलो जमीन उड़िया, नीचे नीचे भी छू के देखो, नहीं जमीन ऐसे ऐसे नहीं ऐसा झुक के लेती हो? जी सर। आप झुक लेते पहले से? झुको ऐसे, पहले तो मना कर दिया होगा सीढ़ी उड़ी चढ़ने को अपने जी, झुकने के लिए मना किया था। इधर देखो जी, झुकने के लिए मना किया था। झुकने के लिए मना जी किया। कोई चीज उठाने के लिए भी मना किया था। एक चीज मैं कहना चाहता हूँ, जैसे कि जो लोग आपके सामने ट्रीटमेंट लेके जा रहे हैं उनसे माउथ टू माउथ आपने पूछा भी होगा, हमारा उनके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं? सर उनके बारे में ये बोलूँगा सर कि आदमी घबराए मत और सब्र करे,
सर सब्र करके आए और विश्वास करके आए सर, वो अवश्य ठीक होंगे। मैं तो कह रहा हूँ सर, लाइलाज भी आपके पास इलाज है सर, ऐसा मैं सर आप लोगों को मैं सलाह दे देता हूँ। हम इन्हें शो करते हैं, देखिए चल के दिखाइए। पहले बहुत लड़खड़ाते थे जी, अब ये ऐसे चल लेती हैं जी सर, पहले बिल्कुल नहीं चल पा रहे थे। हाँ, अब ये अपने मुंह से ही बताएंगे क्या बेनिफिट हुआ और क्या नहीं हुआ, ये इतना बताएंगे। देखिए इनके वीडियो हम बाद में डालेंगे, बैठ जाए। तो आपको क्या राहत मिली है पहले से और बाद में बताइए सर? पहले से अभी बहुत राहत है सर, बहुत अच्छा लगा, बहुत रिलीफ है। ये गर्दन पर ये पूरा जकड़ा हुआ था सर, हम तो गर्दन घुमा नहीं पाते थे ऐसे, और अपने शोल्डर भी जो है उठाने में बहुत तकलीफ जाती थी, मतलब दर्द होता था। अब काफ़ी रिलैक्स हो गया सर, इसमें काफ़ी रिलैक्स हो गया है, गर्दन में भी रिलैक्स हो गया है। ये थोड़ा सा सर इसका जो पैर का लॉस है, जो लॉस थोड़ा सा वो अभी आ रहा है, मतलब फिर भी जान उसमें आ रहा है जान, पहले तो बिल्कुल शून्य था। आपके पास ट्रीटमेंट लेने के बाद थोड़ा उसमें जान आ रहा है, मतलब पता चल रहा है मेरे को। आप ठीक हो। देखिए ये ऑपरेशन करा चुके हैं, हाँ ठीक है। हाँ, अब यही बताएंगे आपने जो ऑपरेशन कराया था, कब कराया था? सर हमने 2012 में ऑपरेशन कराया था बॉम्बे में, और सर इसके बाद जो है ना 6 महीने तक तो हमारा सुन रहा, कमर से नीचे बिल्कुल सुन था, और उसके बाद ठीक हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। डॉक्टर साहब यही कहते रहे कि एक्सरसाइज कराओ, फिजियोथेरेपी वगैरह कराओ, ऐसा करके कराते रहे, सब दवाई वगैरह लेते रहे, पर ठीक नहीं हुआ। पैर लड़खड़ाते रहे और लूजपना जो है कभी गया नहीं सर। तो अभी जो है ना आपके पास आने के लिए हमारा एक छोटा भाई है शिव शंकर सेनापति, उन्होंने बताया पहले, फिर बोले उन्होंने आप भेज दिया, आपका फेसबुक में देख लो ऐसे करके। तो फिर देखे सर, फिर आपके बारे में जो डॉक्टर शेरवानी देखो, सर्च करो, और सर्च करके फिर आपके पास आए सर। कहाँ से आप? हम छत्तीसगढ़ रायपुर से आए हैं। जी सर, जी। इसके बाद सर आपके पास जो 3 सीटिंग या चौथा सीटिंग है, इस सीटिंग लेने के बाद सर काफ़ी रिलैक्स हो गया, मैं तो एकदम फ्री चल रहा हूँ सर, इसलिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको सर। और भी ऐसे ही अगर कोई धन्यवाद तो आपका है जो आप यहाँ तक आए। नहीं सर, आप हमको ठीक कर दे, इसलिए हमें आपको धन्यवाद सर बनता है सर आपको जो है। और सर मैं और कोई भी अगर ऐसा कोई पेशेंट होंगे, उनको मैं तो सर यही बोलूँगा कि वो आ जाएं आपके पास और आपसे ट्रीटमेंट ले लें। दूसरा बताओ, जो आपकी वाइफ का उधर इसको भी डॉक्टर ने जो है ऑपरेशन के लिए सजेस्ट किए थे, पर हमने सर उनको मना किया कि भाई देखो मैं तो ऑलरेडी भुगत रहा हूँ ऑपरेशन करके, इसलिए इनको ऑपरेशन करने से हमने मना किया सर। और आपके पास ले आया तो काफ़ी रिलैक्स है सर, वो तो ठीक ही है, ठीक हो गई है जी। और आप चल के और दिखाते हैं, आप ऑपरेशन पेशेंट है, पहले कैसे चल पाते हैं और अब चल के जी। अभी सर बिल्कुल मैं सीधा चल रहा हूँ, सीधा, कोई दिक्कत नहीं है। तुमने शायद बैठ के भी देखा था? हाँ जी सर, देखो बैठ के देखो, तुमने शायद बैठ के भी देखा, जैसे ही बैठे जाए, बैठे कोई बात नहीं, जैसे ही बैठ जाए पकड़े बैठ जाओ, बैठ गए आप, बैठ गए, उठ गए, ठीक है, ये बैठ गए, आपको अच्छा लगा, ये उठ गए, हाँ ये बैठ गए। अच्छा ये बताइए, ये झुक गए, ये नब भी गई, जैसे हमारे आने से पहले उठ बैठ रहे नहीं हो पा रहा था, नहीं हो पा रहा, और ना नब रहे होगे, नहीं अब तो सीढ़ी भी चढ़ जाओगे, अब तो सीढ़ी भी चढ़ जाएंगे अब तो। बहुत अच्छे, बहुत फर्स्ट क्लास। ऐसे पूछ रहे हैं, हंसते रहे, तुम्हें तुम्हारी हंसी अच्छी लग रही है, तुम हंस रहे हो इतनी बीमारी में भी खुश है, ठीक है, ठीक है सर, मायूस ना हो और ये ट्रीटमेंट लेते रहे, ये रिक्वेस्ट आप करोगे? ठीक है सर, ठीक है, ये आप रिक्वेस्ट करेंगे कि मायूस ना हो पेशेंट, ये ट्रीटमेंट लें, जितने भी कोई भी पेशेंट जो है मायूस ना हो, उदास ना हो, यहाँ आए और यहाँ ठीक होना ही है। यहाँ जब मैं कल्पना भी नहीं किया था कि मैं ठीक होऊंगा करके, लेकिन मैं ठीक हो गया, तो मैं सोचता हूँ कोई भी पेशेंट आएगा वो ठीक ही होगा।